क्या आप जानते हैं कि सूअर दुनिया की सबसे बुरी माँ होती है? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, यह अपने ही बच्चे की जान ले लेती है। आखिर क्यों? तो बात ऐसी है, सूअर एक एग्रेसिव जानवर होता है। यह मदर पिग एक साथ 10 से 15 बच्चों को जन्म देती है। यही वजह है कि काफी दर्द और पीड़ा से इन्हें गुजरना पड़ता है, जिस वजह से यह मदर पिग परेशान हो जाती है और उग्र रूप धारण करके अपने दर्द का बदला अपने बच्चे पर जमकर उतारती है, जिस वजह से उसे नोच नोच कर मार डालती है। जब तक इस मदर पिग को होश आए और कुछ समझ पाए, तब तक यह अपने बच्चे की जान ले ली होती है। आपको बता दें कि वैज्ञानिक इस शोध में लगे हुए हैं कि कैसे कम से कम बच्चा को जन्मा जाए, ताकि इसकी गुस्सा इसके बच्चे की जान के दुश्मन न बन सके।